नमस्कार दर्शक बंधुओं, मैं सोमेन। तो आज की इस वीडियो में आप सभी दर्शक बंधुओं को बताएंगे। एक दादा का रिक्वेस्ट था कि इस टॉपिक पे वीडियो बनाऊं कि उन दादा का बर्ड का ये प्रॉब्लम हो रहा था। उनका बर्ड सीजन कर रहा है, ठीक है। तो व्हाट इज़ बर्ड सीजनिंग? तो देखिए, बर्ड्स या कोई भी एनिमल जब साइंस सीजनिंग करता है तो इसका लक्षण क्या होता है। देखिए, जब हम लोगों को होता है, हम इंसान लोगों को होता है, तो जिसे बेसिकली हिंदी में छींक आना बोलते हैं, ठीक है। और बंगाली में जिसे हांची हांची बोलते हैं। तो ये क्यों होता है? देखिए, हम लोगों को जब सर्दी ज़ुकाम होता है तब ये होता है। फर्स्ट यही मेन रीज़न होता है। और दूसरा जो होता है, हम लोगों को जब भी सीजनिंग होता है, कोई अगर डस्ट एलर्जी या धूल मिट्टी का जगह पे जब भी आप कभी जाएंगे तो ये होता है, ठीक है। तो इसी कारण से सीजनिंग होता है। मान लीजिए कि अब रास्ते से जा रहे हैं, एक गाड़ी गया, अभी बहुत ज़्यादा धूल मिट्टी आपके नाक में गया, ठीक है। और जो आप जहाँ से आपके मतलब सांस आती है सीने से, ठीक है, सांस फिल्टर होता है नाक से और बाहर आती है, ठीक है। ये जो प्रक्रिया होती है, तो इसमें कहीं बाधा की सिस्ट हो जाती है, बाधा आ जाती है, ठीक है, रुकावट पैदा हो जाती है धूल मिट्टी आके। तब आपका यहाँ क्या क्या करता है, जो लंग्स होता है, ये हवा को बाहर निकालने की कोशिश करते हैं और जो भी डस्ट यहाँ पे जमा हुआ है सबको एक साथ बाहर करने की कोशिश करती है। आपका ब्रेन कोशिश करता है कि सबको एक साथ बाहर कर दे, तो ये छींक आती है। इसीलिए सीजनिंग होता है हम लोगों को, ठीक है। और सर्दी जुकाम जब भी होता है तो नाक बहुत बार प्रॉब्लम करता है, ठीक है। वायरस जम्स वगैरह नाक पे रहता है, तो बॉडी आपका ब्रेन कहता है कि इसको बाहर करो, ठीक है। उसके लिए भी छींक आती है हम लोगों को, और भी बहुत सारे रीज़न से छींक आती है। तो बर्ड्स के केसेस में भी सेम ऐसा है। जिन भाई ने कमेंट किया था, उनका बर्ड्स का ट्रीटमेंट क्या है, ट्रीटमेंट बताए, मुझे बोला था। तो मैं तो कोई डॉक्टर नहीं हूँ जो आपको इस तरीके का मेडिसिन का ट्रीटमेंट बताऊँ, लेकिन हमारे बर्ड्स को भी होता है। जब गोल्डन फिंच को एक बार हुआ था, मेरा सबसे मेन प्रॉब्लम गोल्डन फिंच को होता है। गोल्डन फिंच को ये हुआ था, तो कुछ पाउडर टाइप का एक दवाई आता है, उसको कागज़ में या फिर छोटे से केज में डाल के, कागज़ में पूरा केज को रैप करते, पूरा एकदम मोड़ते, या फिर कपड़े से ढक के उस पाउडर को छिड़कना पड़ता है बर्ड्स के पूरे केज में, बॉडी में, ठीक है, फूंक मार के, झाड़ मार के ऐसे। तो वो गोल्डन फिंच को करते। एक पाउडर, बहुत महंगा वाला एक पाउडर आता है। और हम बजरीगर को, अगर कॉकटेल लवबर्ड को हो जाए तो देखेंगे बर्ड जब भी छींकता है नाक में से थोड़ा पानी भी आता है, मतलब बर्ड्स को सर्दी लगी है। तो मैं तो भाई यही बोलूँगा कि आप बर्ड्स को धूप में रखिए, ठीक है। सीड मिक्स में ब्लैक सीड ऐड कीजिए, और गोलमरीच जिसे बोलते हैं, गोलमरीच, एक दादा ने कहा था गोलमरीच आप बर्ड्स को दे सकते हैं। तो बहुत हद तक बर्ड्स का ये छींकना कम हो जाएगा गोलमरीच देने से, ठीक है। और चाहे तो आप पानी में या बर्ड्स के बॉडी में थोड़ा सा मधु भी ऐड कर दे सकते हो। मधु से क्या होता है, सर्दी जुकाम ये सब सीजनिंग जो होता है थोड़ा बहुत लो होने की चांस होती है। अब मेडिसिन की बात करते हैं। मेडिसिन में आप क्या देंगे? देखिए, मेडिसिन में इस सब टाइप का सर्दी जुकाम वाले जब सीज़न चेंज होता है तब भी होता है। देखिए, जब बहुत गर्मी थी, गर्मी से भी बरसात की तरह बढ़ा है, मतलब सीज़न गर्मी से भी बरसात की तरह बढ़ा है, तो ये सब प्रॉब्लम हो सकता है। हम इंसान लोग को भी होता है, बर्ड्स को भी होता है। तो मेडिसिन में मैं बोलूँगा तो आप एंटीबायोटिक दे सकते हैं। एंटीबायोटिक में वेट का एंटीबायोटिक आता है, टेट्रासाइक्लिन थोड़ा बहुत दे सकते हैं। और ह्यूमन की बात की जाए तो जो मैं यूज़ करता हूँ ह्यूमन एंटीबायोटिक, एमोक्सिलिन बहुत बेहतरीन है एमोक्सिलिन। जब भी कोई बजरीगर को होता है, एमोक्सिलिन दे देता हूँ, 2-1 दिन में वो ठीक हो जाता है। नाक में से पानी बहना या फिर बर्ड सुस्त होकर बैठे रहना फेदर फुला के, ये सब सीज़न चेंज जब होता है तब होता है थोड़ा बहुत। और ठंड बंड जब लगती है, गर्मी में भी होता है, मतलब गर्मी में कभी कभार बारिश आ गया, या फिर रात को कभी कभार ठंडी आ गया, विंडो खुला था, विंडो के सामने वो केज था, वो बर्ड्स था तो उसको होता है। तो यही रीज़न था। मैंने आपको टोटल रीज़न मतलब एग्जांपल देके समझा दिया हम लोगों को क्यों सीजनिंग होता है और क्यों छींक आती है। मुझे जो लगता है, मुझे जो कारण से छींक आती है, लगभग इसी कारण से छींक आती है, मैंने आपको दिखा दिया। आशा करती हूँ वीडियो पसंद आएगा और आपका कमेंट का आंसर आपको मिल गया होगा। और फिर भी अगर आपको कुछ इसमें लगती है मैंने सही नहीं बोला है, या फिर मेरा ये जो भी मैं कहा है तरीका, नुस्खा गोलमरीच और मधु का और मेडिसिन का, तो और काम नहीं आया आपको अगर, तो आप डॉक्टर के साथ जाके बात कर सकते हैं। डॉक्टर बोले तो देखिए, बहुत सारे लोग डॉक्टर मैं जब भी बोलते हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं कौन से डॉक्टर के पास जाए। आप ह्यूमन डॉक्टर के पास भी जा सकते हैं, आप होम्योपैथिक जो डॉक्टर होता है उन लोगों के पास भी जा सकते हैं, आप आयुर्वेदिक जो डॉक्टर होता है उनके पास भी जा सकते हैं। सभी लोग ट्रीटमेंट करते हैं। ये जो बर्ड्स होता है, ये छोटे बच्चे जो होते हैं उसका ट्रीटमेंट ही इस पर कर सकते हैं, डॉक्टर का जाके बोल सकते हैं।
फिर भी अगर डॉक्टर ना कहे कि नहीं मैं नहीं कर सकता, तो आप वेट डॉक्टर के पास जा सकते हो। बर्ड्स का डॉक्टर आपको कहाँ मिलेगा? देखिए, बर्ड्स का डॉक्टर पर्टिकुलर नहीं होता है, हो सकता है लेकिन नॉर्मली सभी जगह पे नहीं होता है। सरकारी जो एनिमल का डॉक्टर होता है, जो गाय, भैंस, बकरी, चिकन, पोल्ट्री फार्म, इस सब का जो डॉक्टर होता है, आप उसको ही जाके ये बात बता सकते हो, वो ही ट्रीटमेंट कर देगा। ठीक है, वो अगर नहीं बोलते भाई मैं नहीं कर सकता आपका बर्ड का ट्रीटमेंट, तो आप उसको बोलिए कि आप कोई नंबर दीजिए किसी डॉक्टर का, या जान पहचान करा दीजिए जो बर्ड्स का, स्पेशली बर्ड्स का डॉक्टर है। ठीक है, तो ऐसे करके आपका हेल्प हो जाएगा। तो मेरा ये जो मैंने कहा है आप करके देख सकते हैं, मैंने बहुत बार किया था, काम हो गया मेरा। बर्ड्स जब भी छींकता है, ये जब भी सीजनिंग करता है, जब छींकता है पानी आता है नाक में से, तो यही है। तो वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक करना और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं ऐसे किसी मजेदार वीडियोस में। देखते रहिए पेट्स एम्पायर। जय हिंद।